इनमें से कौन सा हाथ अमीर औरत का है? शायद आपको लग रहा है कि वो सी है, लेकिन आप गलत सोच रहे हैं। गौर से देखो, छानबीन करो और कोई सुराग ढूंढो। इसका जवाब आपको आखिर में बताया जाएगा। अगला सवाल, क्या आप उस फ्रेम में छुपा हुआ एस को ढूंढ सकते हैं? अब आप स्क्रीन पे डबल टैप करें ताकि मुझे पता चल सके कि आपने सही जवाब ढूंढ लिया है। तीसरा सवाल, जब आप शेयर पे जाते हैं और फिर मोर पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहला ऐप कौन सा दिखाई देता है? मुझे लगता है वो ब्लूटूथ ऐप है। क्या आपको पता है जब आप मुझे फॉलो करते हैं तो मेरी प्रोफाइल पिक्चर एनिमेट हो जाती है? चौथा सवाल, अब आप कमेंट बॉक्स को दबा कर रखें और अपनी पसंद का कोई एक इमोजी चुनें। मुझे लगता है कि आपने यही चुना होगा। क्या मेरा अंदाजा सही है?